ହାଇ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଯଶମନ୍ତ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଙ୍ଗନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ସମସ୍ତ ନର୍ସିଂ କୋର୍ସର ଆଡ଼ମିସନ ପାଇଁ ଆଉ ବହୁତ କମ୍ ଦିନ ରହିଲା, ତ ଆଜି ଆମେ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ କ'ଣ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଯାଉଛେ ନା ଆମର ଆଡ଼ମିସନ ଟାଇମ୍ରେ କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ଡକୁମେଣ୍ଟ ଦରକାର, କ'ଣ କ'ଣ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଦରକାର, ଆଉ ଓରିଜିନାଲ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍କୁ ଯେଉଁ ସବୁ ଆପଣଙ୍କର କଲେଜ ହେଇଛି ସେମାନେ କେତେ ଦିନ ଆପଣଙ୍କର ରଖିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହଉ କି ପ୍ରାଇଭେଟ୍, ସବୁ ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟି ବହୁତ ଇନଫର୍ମେଟିଭ୍ ହୋଇଯାଉଛି। ଆପଣମାନେ ଏ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ବି ସବୁ ଡକୁମେଣ୍ଟସ ରିଗାର୍ଡିଂ ଡାଉଟ୍ ଅଛି ସବୁ କ୍ଲିୟର ହେଇଯିବ। ତ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗେ ତ ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ସେୟାର କରିବା ପାଇଁ ଜମା ବି ଭୁଲିବେନି, ଆଉ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଦବାଇ ରଖିବେ। ତ ଆସନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଫାଷ୍ଟ ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା, ଆମକୁ କେବେ ରିପୋର୍ଟିଂ କରିବାର ଅଛି ଯାଇକରି ଆମେ ଯେଉଁ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍ରେ ପାଇଛୁ, ତ ମୁଁ କହି ରଖୁଛି 18 ରୁ 24 ଜାନୁଆରୀ ଭିତରେ, 18 ଜାନୁଆରୀରୁ 24 ଜାନୁଆରୀ ଭିତରେ ଆମକୁ ଯାଇକରି ଫିଜିକାଲି ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଆମକୁ ରିପୋର୍ଟିଂ କରିବାର ଅଛି ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍ରେ, ଆମେ ଯେଉଁ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍ରେ ପାଇଛେ। ତ ସେଇ 18 ରୁ 24 ତାରିଖ ଭିତରେ ନକଲେ ଆମର ସେ ଯେଉଁ ସିଟ୍ଟି ଆମେ ପାଇଛେ ସେଇଟା ବି କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଇଯିବ। କଲେଜରେ ଆଡ଼ମିସନ୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ବି ଯେଉଁ କଲେଜ ବି ଫାଇନାଲ୍ ହେଲା ତା'ର ଆଲଟ୍ମେଣ୍ଟ ଲେଟର୍ଟି ଆପଣ ଡାଉନଲୋଡ଼୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ତ ଆଲଟ୍ମେଣ୍ଟ ଲେଟର୍ ସହିତ ଆପଣଙ୍କୁ ଅଲ୍ ଅପଲୋଡେଡ୍ ଓରିଜିନାଲ୍ କପି, ତ ଯାହା ବି ଆପଣମାନେ ଅପଲୋଡ଼୍ କରିଥିଲେ ଅନଲାଇନ୍ ବେଳେ ଯେତେବେଳେ ଆପ୍ଲାଏ କରିଥିଲେ ତା'ର ସବୁ ଓରିଜିନାଲ୍ ଭ୍ୟାଲିଡ୍ ଡକୁମେଣ୍ଟ ଆପଣଙ୍କୁ ନେଇକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ପ୍ଲସ୍ ତା'ର ଜେରକ୍ସ ଟୁ ସେଟ୍ ଜେରକ୍ସ ଆପଣଙ୍କୁ ତା ସହିତ ନେଇକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ପ୍ଲସ୍ ଆପଣଙ୍କର ଫଟୋ କପି, ଏତିକି ଆପଣଙ୍କୁ ମିନିମମ୍ ନେଇକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଦେନ୍ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ସବୁ ବି ରହିଲା ମୁଁ ଆଗକୁ କହିଦେଉଛି, ତ ତାକୁ ଆପଣ ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ। ତା ସହିତ ଆପଣମାନଙ୍କର ଯାହା ସବୁ ରହିଲା ଯେମିତିକି CLC କାଷ୍ଟ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍, ରେସିଡେଣ୍ଟ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍, ଏସବୁ ନେଇକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ସବୁ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ର ଡିଟେଲ୍ସ ମୁଁ ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ କହିଛି, ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ। ତ ଆଉ ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାକୁ ଯାଉଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ସବୁ ଆପଣମାନେ ଦେଲେ କଲେଜକୁ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କଲେଜ ହଉ କି ଆମର ପ୍ରାଇଭେଟ୍ କଲେଜ ହଉ, ଦେନ୍ ସେଇ କଲେଜମାନେ ଆପଣଙ୍କର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍କୁ ମିନିମମ୍ 2 ରୁ 6 ମାସ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍କୁ ସେମାନେ ରଖିବେ, ଯେଉଁଟାକି ଓରିଜିନାଲ୍, ସେମାନେ ଜେରକ୍ସ ବି ନେବେ ଆପଣଙ୍କଠୁ, ଆଉ ଓରିଜିନାଲ୍ ଡକୁମେଣ୍ଟସ୍ ଆପଣଙ୍କର ପାଖାପାଖି 3 ରୁ 6 ମାସ ଭିତରେ ରଖିବେ, ଦେନ୍ ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ରିଟର୍ଣ୍ଣ କରିବେ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍ ହଉ କି ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍ ହଉ, ଆପଣମାନଙ୍କର ସେମାନେ ନିହାତି 3 ରୁ 6 ମାସ ରଖିବେ। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର କେଉଁ କେଉଁ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ନା, ଯେଉଁ ଯେମିତିକି ଆମର ମାର୍କସିଟ୍ ଆଉ CLC ତ ସେମାନେ ଟୋଟାଲ୍ ରଖିବେ, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଯେଉଁ ରହିଲା ବି ମାର୍କସିଟ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆପଣଙ୍କର ସବୁ ସେମାନେ ରଖିବେ ମିନିମମ୍ 3 ରୁ 6 ମାସ, ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ସେମାନେ ରିଟର୍ଣ୍ଣ କରିଦେବେ। ତ ଆପଣମାନେ ଜମା ବି ସେ ଟାଇମ୍ରେ ଓରିଡ଼ ଜମା ବି ହୁଅନ୍ତୁ ନାହିଁ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର ରହିଲା ଦେଖନ୍ତୁ 10th ଅର୍ HSC ଯେଉଁ ଆମର ପାସ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ମାର୍କସିଟ୍ ଇସ୍ୟୁଡ୍ ବାଇ BSC ଓଡ଼ିଶା ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲେଣ୍ଟ ଦେୟାରଫ୍। ତ ଆପଣମାନେ ଯଦି CBSE ବୋର୍ଡ଼ର ଅଛନ୍ତି ଦେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ସେଇ ଯେଉଁ 10th ପାସ୍ ମାର୍କ, ପାସ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଉ ମାର୍କସିଟ୍ ବହୁତ ଦରକାର, ଦୁଇଟା ଦରକାର, ମାର୍କସିଟ୍ ଆଉ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍। ତ ଦେନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ 2 ନମ୍ବର ଅଛି 10+2 ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ପାସ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ମାର୍କସିଟ୍ ଇସ୍ୟୁଡ୍ ବାଇ CHSE ଓଡ଼ିଶା ଅର୍ ଇକ୍ୱାଲେଣ୍ଟ। ଆପଣମାନେ ପ୍ଲସ୍ ଟୁର ମାର୍କସିଟ୍, ପ୍ଲସ୍ ଟୁର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଉ 10th ମାର୍କସିଟ୍ ଆଉ 10th ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍। ଦେନ୍ ଥାର୍ଡ଼ରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଓରିଜିନାଲ୍ କଲେଜ୍ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଉ ଅର୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍, ଯାହାକୁ କହନ୍ତି TC। ତ ଏଇଟା ପିଲାମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟରେ ବହୁତ ଡାଉଟ୍ ରହୁଛି, ଓରିଜିନାଲ୍ କଲେଜ୍ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ କ'ଣ, ଜଣେ ଯଦି ଗୋଟେ ପିଲା +3 ଆଡ଼ମିସନ୍ କରିନେଇଛି ଦେନ୍ ସିଏ କେମିତି କ'ଣ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଣିବ, ଠିକ୍ ଅଛି। +2 ପରେ ତ ସମସ୍ତେ ଏଇଟା କୋର୍ସ କରୁଥିବେ ବୋଲି ବାଧ୍ୟ ନାହିଁ, ଜଣେ ଜଣେ ଅଛନ୍ତି +3 ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇୟର୍ ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର୍ରୁ ମଧ୍ୟ ଏ କୋର୍ସ କରୁଛନ୍ତି, ତ ସେଥିପାଇଁ ତାଙ୍କୁ କୁହାଯାଉଛି କି ତାଙ୍କର ସେ କଲେଜ୍ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଅର୍ TC ସେମାନେ ଜଲ୍ଦି ଯାଇକରି ସେମାନଙ୍କ କଲେଜରୁ, ଯଦି ବି ସେମାନଙ୍କର ଗୋଟେ କିଛି ଆସିଗଲାଣି କଲେଜ ଆଉ ସେ ଫ୍ରିଜ୍ କରିସାରିଲେଣି ଆଉ ସେଇ କଲେଜରେ ସେମାନେ ପଢ଼ିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ସେଠୁ ସେମାନେ କଲେଜ୍ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଣନ୍ତୁ ଅର୍ TC ଆଣନ୍ତୁ, ଦେନ୍ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଏବେ ରଖିଥାନ୍ତୁ, ଯେତେବେଳେ ଆଡ଼ମିସନ୍ ହେବ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଦରକାର ପଡ଼ିବ। କିନ୍ତୁ ଯଦି ଆପଣମାନେ CLC ପାଇଁ ଆପଣମାନେ ୱେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ପୁରା ପାଖାପାଖି ଆଡ଼ମିସନ୍ ଡେଟ୍ ବେଳକୁ ଆଣିବେ ବୋଲି, କିନ୍ତୁ CLC ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ଟାଇମ୍ ଲାଗିବ, ତ ସେଥିପାଇଁ ଆଗରୁ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ନର୍ସିଂ କରିବାର ଇଚ୍ଛା ଆଉ ଯେଉଁ ଯେଉଁ କଲେଜ ଆପଣଙ୍କର ହେଇଯାଇଛି ଦେନ୍ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ନିହାତି ପଢ଼ିବା ପାଇଁ CLC ଦରକାର ଆଗକୁ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ। ତ ଯଦି ଆଡ଼ମିସନ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ CLC ନଥିବ ଆପଣଙ୍କୁ କେହି ଆଡ଼ମିସନ୍ ଦେବେନି, ତ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଓରିଜିନାଲ୍ କଲେଜ୍ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଦରକାର, ଆଉ ସେଇ କଲେଜ୍ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ସେମାନେ ରଖିବେ ନିଜ ପାଖରେ ରଖିବେ, ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇଟା ରିଟର୍ଣ୍ଣ ହେବ ନାହିଁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ସେଇଟା ରିଟର୍ଣ୍ଣ ହେବ ନାହିଁ, ସେଇ କଲେଜ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ରେ ହିଁ ଆପଣ ଦେନ୍ ସେଇ ଯେଉଁ କଲେଜରୁ ପାସ୍ ଆଉଟ୍ ହେବେ ଦେନ୍ ସେଇ କଲେଜର ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଲିଭିଂ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ମିଳିବ, ତ ସେଇ କଲେଜ ଯେଉଁ କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ କଲେଜର ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆପଣ ନେବେ ସେ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍କୁ ସେମାନେ ରଖିବେ, କିନ୍ତୁ ସେଇ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ବହୁତ ଦରକାର। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, 4 ନମ୍ବର ପଏଣ୍ଟ ଦେଖନ୍ତୁ, GNM ପାସ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ମାର୍କସିଟ୍ ଇସ୍ୟୁଡ୍ ବାଇ 1 MEB ଅର୍ ଇକ୍ୱିଭାଲାଣ୍ଟ। ଏଇଟା କ'ଣ ପାଇଁ ଦରକାର ନା, ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ PBBSE କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ PBBSE କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଏଇଟା ହିଁ ଦରକାର, କି MSC ଯେଉଁ MSC ମାନେ କରୁଛନ୍ତି GNM ପରେ, ତ ସେଇ ତାଙ୍କ ପାଇଁ GNM ପାସ୍, ମାନେ ପାସ୍ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ମାର୍କସିଟ୍ ଦରକାର। ତ ଯେଉଁମାନେ GNM କି PBBSE ଆମର ବେସିକ BSC କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଦରକାର ନାହିଁ,
तो पांच नंबर देखो जीएनएम और बेसिक बीएससी और पीबी बीएससी पास सर्टिफिकेट मार्कशीट एटा हूँ एमएससी तो एमएससी और पीबी डिप्लोमा आम बीएससी रहा जीएनएम रहा पीबी बीएससी पास सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट दरकार तो सेटा को भी छाड़ू मेनली आम जीएनएम बीएससी और एनएम टे देखो तो जीएनएम एंड पीबी बीएससी बेसिक बीएससी सर्टिफिकेट फॉर ओएनएम भी इश्यूड बाय फॉर एमएससी कोर्स पे जीएनएम और पीबी बीएससी और बेसिक बीएससी सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट दरकार ठीक अच्छे सात नंबर पॉइंट देखो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फ्रॉम हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट अंडर गो पीबी बीएससी एमएससी एंड पीबी डिप्लोमा नर्सिंग कोर्स कौन कहला देखो हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट तरफ गोटे एनओसी अर्थात नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आम दरकार कौ पाला दरकार ना जो पाने पीबी बीएससी करुँच एमएससी करुँच पीबी डिप्लोमा कोर्स करवाक जाऊँ गोटे कौन दरकार ना आम एनओसी सर्टिफिकेट आ जो मैंने कौन करना जो मैंने अच्छा हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर डिपार्टमेंट मानने अंडर में मानने जो मैंने गवर्नमेंट जॉब करुँचान गोटे एनओसी दरकार पीबी बीएससी पीबी डिप्लोमा आ एमएससी कोर्स करने ठीक अच्छे तो सात नंबर पॉइंट सरीगला तो आठ नंबर पॉइंट देखते वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट फॉर एमएससी नर्सिंग कोर्स आपणकर एमएससी नर्सिंग कोर्स आपणकर वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट थी निहाती दरकार तो एमएससी कोर्स से दरकार तो नौ नंबर देखते कास्ट सर्टिफिकेट आपड़ी एससी रू बिलंग करते एसटी रू बिलंग करते आपणकर निहाती कास्ट सर्टिफिकेट दरकार आ समस्त कास्ट सर्टिफिकेट जो मैंने भी रे ओबीसी जो मैंने जो कास्ट रू बिलंग करते सब कास्ट सर्टिफिकेट दरकार आ कास्ट सर्टिफिकेट आपंकर वैलिड थी आउ कंपोनेंट अथॉरिटी ठीक अच्छे तो जदि भी आपंकर किसी भूलभाल रोज आपणकर तो आपत से गोटे अंडरटेकिंग दिंतु तो तीन मस भर कि आपने किसी टाइम देते पंद्रह दिन कोड़े दिन भितर आपने जाकर पुणी आउ थे देवे ना आपंकर जो सीट्टी कैनसल से करदे तो से रिक्वेस्ट करूँ कि किसी टाइम देवे आपन को जदि आपर किसी भी डॉक्यूमेंट्स माने नहीं कि प्रिपेयर करना देन आपड़ी डेट मागिपारे दस पंद्रह दिन हूँ कि कोड़े दिन हूँ आपण मैंने पुनर्बार जाकि वैलिड डॉक्यूमेंट दे आपर सेमती कंटिन्यू करेंगे तो आम कास्ट सर्टिफिकेट सरीगला कास्ट सर्टिफिकेट बहुत इंपोर्टेंट दरकार तो दस नंबर पॉइंट देखते ऑथेंटिक सर्टिफिकेट फॉर प्रूफ ऑफ पासिंग एमई स्टैंडर्ड ओडिया फॉर कैंडिडेट अप्लाइंग फॉर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन एंड 85% गवर्नमेंट कोटा सीट्स ऑफ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन ठीक अच्छे जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन आपड़ मैंने 85% गवर्नमेंट कोटे पाँच तुमर किसी सर्टिफिकेट दरकार कि आपण मैंने एमई स्टैंडर्ड ओडिया रे पास कर ठीक अच्छे आपण मर किसी दरकार नहीं कारण आपड़ी ओडिया स्टैंडर्ड रू बिलंग करते कि सीबीएसई स्टैंडर्ड रू बिलंग करुँच देन जदि आपने अष्टम रू सप्तम आपण मर ओडिया रोचे देन आपन को आउ किसी दरकार पड़ोनी एमई रो गोटे पास सर्टिफिकेट दरकार पड़ोनी जदि आपण मैंने किसी भी सेमती कोर्स करें आपंकर एमई स्टैंडर्ड पास कोर्स सर्टिफिकेट दे पारे तो एगार नंबर देखते डोमिसाइल और रेसिडेंशियल नेटिविटी और सर्टिफिकेट फ्रॉम कंपोनेंट अथॉरिटी आपन को एटा कौन कहला डोमिसाइल और रेसिडेंशियल अर्थात आपणकर स्थायी जोटी आप बास कर स्थायी बासीदा बोली आपंकर गोटे रेसीडेल प्रूफ दरकार ठीक अच्छे द भैलीडेट अफ द रेसीडेट सर्टिफिकेट साल भी फाइव इयर्स आज अन् लास्ट डेट अफ सबमिशन अफ अनलाइन आप्लिकेसन फर्म फ्रम दि डेट अफ इश्यू अफ दि सेट सर्टिफिकेट तो आम रेसीडेटर भैलीडेट रोज पांच वर्ष जदि आपच वर्ष पर तो आपने रिन्युआल करनी तो यही आम मेनली का सर्टिफिकेट रेसीडेट सर्टिफिकेट आम जो रहा सीएलसी टेन्थ रस सर्टिफिकेट मार्कसीट यह सब निहाती दरकार आपरे निहाती दरकार ठीक अच्छे तो नेक्स्ट देखो बारह नंबर पॉइंट रे तो बारह नंबर पॉइंट रे देला फिजिकली हैंडिकैप सर्टिफिकेट इन ओरिजिनल इश्यूड बाय द कॉम्पिटेंट मेडिकल अथॉरिटी ऑफ द डिस्ट्रिक्ट इन केस ऑफ फिजिकली हैंडिकैप कैंडिडेट्स ओनली द परसेंटेज ऑफ द डिसेबिलिटी लोकोमोटर डिसेबिलिटी ऑफ लोअर लिम्स बिटवीन 40-50 ओनली विल बी टेकन इनटू कंसीडरेशन कैंडिडेट्स हैविंग एनी अदर डिसेबिलिटी विल ओनली बी एलिजिबल आफ्टर प्रोडक्शन ऑफ जेन्युइन मेडिकल बोर्ड सर्टिफिकेट that is the medical board certifying that the applicant is eligible for performing the nursing course ठीक अच्छे तो आप फिजिकली हैंडिकैप जो मैंने अप्लाय करते सर्टिफिकेट रिलेटेड तो आपको 40-50% आप मैंने लोकोमोटर डिसेबिलिटी थी दरकार ना भी आपंकर रिजेक्ट होदी आपने फिजिकली हैंडिकैप कोटे सीट पाई तो यहीटा भी आपरे निहाती दरकार आउ यहीटा भी रिन्युआल हुए तो आपरे जमी रिन्युआल अपडेट होगा दरकार तो तेरह नंबर देखो ई रिसीप्ट और बैंक एक्नॉलेजमेंट कॉपी ऑफ द चालान डिपॉजिट स्लिप टुवर्ड्स एप्लीकेशन फी मन पका आपत एप्लीकेशन फी
डाउनलोड करिथिले आप्लिकेशन फी जितेबेला आपण देइथिले आउ छै जो तार बैंक कॉपीटा दरकार आउ आपण मानकर जो भी आप्लिकेशन फी देइथिले 5000 टंका तार भी कॉपी नेइकरि आपण माने जाइथिबे जदि जदि भी किछ दरकार पड़े तो आपण माने सेटा को भी शो करि परिबे आपण जो 5000 टंका देइछन्ती आउ आपण जितेबेला आप्लिकेशन फी देइथिले ठीक अछि। 13 नंबर पॉइंट बुझियला तो 14 नंबर पॉइंट देखंथु सर्टिफिकेट फ्रॉम राज्य सैनिक बोर्ड ऑफ द कैंडिडेट अप्लाइंग विडो और चिल्ड्रन और एक्स सर्विस कैटेगरी ओनली। तो आपण जदि एक्स सर्विस पे कैटेगरी माने कैटेगरी अंडर रे अप्लाई करी चंदी देन आपण को सेई राज्य सैनिक बोर्ड तरफ रु गोटे सर्टिफिकेट मिले तो से सर्टिफिकेट को भी नेकरी आपण को जीवा को पड़िबो। देन आपण को देखंतु 15 नंबर रे ओरिजिनल ग्रीन कार्ड विथ ऑल पेजेस इशूड बाय द चीफ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर इन केस ऑफ कैंडिडेट क्लेमिंग फॉर द सीट अंडर ग्रीन कार्ड। जो माने भी ग्रीन कार्ड अंडर रे पाई चंदी से मानको निहाति ग्रीन कार्ड नेकरी जीवा को पड़िबो तांकर जो जोटा के इश्यूड हो डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर द्वारा ठीक अच्छे। 15 नंबर पॉइंट सरीगला तो देन देखु 16 नंबर पॉइंट कौन दी द ओरिजिनल मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट इश्यूड बाय द गवर्नमेंट आलोपैथिक मेडिकल ऑफिसर। तो आपण को एटा मेनली नेबाकु जिबाकु पड़िबो कौन पई ना आपण मेडिकल फिट अछंती आपण लेखिबा पई पढ़िबा पई सामर्थ्य अछंती कि आपणकर किछि भी डिजेबिलिटी नाही सेइटा आपणकर निहाति दरकार ओरिजिनल मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। तो आपणकर जोटा भी अपलोड करितिबे आपण जते बळे ऑनलाइन अप्लाई बळे सेइटा ही आपण को नेकि जिबाकु पड़िबो आपण को नुवा बनायाकु पड़िबो नाही। तो 17 नंबर रे देखंतु मैरिज डिक्लेरेशन इन द प्रेस्क्राइब फॉर्म एप्लीकेबल फॉर मैरिड कैंडिडेट्स। जो माने मैरिड कैंडिडेट अछंती जदि से माने किसी भी कोर्स करूँ देन तांकु मैरेज डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट नहीं कि जीवा पड़ो जोटा कि आम प्रोस्पेक्टस तले दे तो से ही फॉर्म रे आपणकर फिलअप कर नहीं कि जीवार अच्छी ठीक अच्छे। तो देखी नियंतु नोट रे देछि इन केस ऑफ द कैंडिडेट फेल्स टू प्रोड्यूस एनी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स एज पर द प्रोस्पेक्टस एट द टाइम ऑफ रिपोर्टिंग हर और हिज नेम विल बी डिलेटेड फ्रॉम द एडमिशन लिस्ट ठीक अच्छे। इफ एनी कैंडिडेट इज फाउंड टू बी फर्निश्ड फॉल्स इनफॉर्मेशन और सर्टिफिकेट और इज फाउंड टू हैव व्हिच लिस्ट और कंसल्ट एनी मटेरियल इनफॉर्मेशन इन हिज और हर एप्लीकेशन ही और सी विल बी डिबिटेड डिबार्ड फ्रॉम एडमिशन प्रोसेस ठीक होला। कौन कहला ये ना जदि आपणकर किसी भी जदि आप फॉल्स डॉक्यूमेंट्स जदि आपणकर किसी फॉल्स इनफॉर्मेशन देखते सर्टिफिकेट रिगार्डिंग देन आपणकर जदि भी एडमिशन पाई जाइथिबे देन सेतो बळे भी आपणकर एडमिशन सीट कैंसिल करा दे जिवो। तो सेतिपई कहा जाउची कि आपण माने जेमती से सर्टिफिकेट सब आपण पाखरे जहां भी सब अच्छी आपण माने ठीक से सब सर्टिफिकेट देथिबे। तो जदि भी आपण माने किसी भी सर्टिफिकेट दे पारु नांदी तांको टाइम मागो दो जो रहिला हमर कास्ट सर्टिफिकेट रेसिडेंट सर्टिफिकेट मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट एस सबको से माने आपणकर कंसीडरेशन रे रखिबे आपणको मे बी 15-20 दिन टाइम देबे आपण माने सेई डेट भितरे आपण मानकु से जो डेट भी देबे आपण माने सेई डेट भितरे आपणको तांकु देबार अछि। तो आपणको से माने रिलैक्सेशन देबे तो सेति पई जमे भी वरीड होनतु नै किंतु आपण माने आपणकर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सहित टू सेट आमर जेरॉक्स कॉपी नै कि जाई थांदु ता सहित फोटो कॉपी मिनिमम 5-6 कि 8 नै कि जाई थांदु आपणको देबार अछि सेटी एडमिशन टाइम रे ठीक अछि। तो ठीक अछि बाबू जी आपको भिडियो भल लगी आउ इनफर्मेटिव निश्चिंत लगी कौन कौन डॉक्यूमेंट्स नहीं आप एडमिशन टाइम जी तो आपने निश्चिंत जापारे। तो ठीक है जी भिडियो भल लगे आपको तो लाइक एंड सेयर करने जमे भी भूल आज चैनल में नुआ अच्छे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाई रखुद आ तले डिस्क्रिप्शन में ग्रुप लिंक अच्छी जाइए जल्दी जल्दी जॉइन आंतु से शीघ्र अपडेट दे पार्टी। तो रही जय जगन्नाथ।